बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुफस्सरीन के मुताबिक कुरान पाक की सूरतुल ज़ुमर की एक आयत है, और मुफस्सरीन ये फरमाते हैं कि ये आयत कुरान पाक की सबसे ज़्यादा हौसला देने वाली आयत है। गोया सबसे ज़्यादा उम्मीद अफजा और उम्मीद दिलाने वाली आयत है। ये आयत है कौन सी? आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफ़ु अला अनफुसिहिम। ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, मेरे बंदों से कह दीजिए जिन्होंने अपनी जानों पे जुल्म किया है, यानी वो खौफजदा हैं, डरते हैं कि उन्होंने बहुत सारे गुनाह कर लिए हैं। तो अल्लाह पाक आगे जाके फरमाते हैं कि ला तकनतु मिर रहमतिल्लाह, अल्लाह पाक की रहमत से कभी मायूस ना हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह पाक की रहमत से मायूस क्यों ना हो? तो अल्लाह पाक आगे जाकर इसका जवाब देते हैं कि इन्नल्लाह यग़फ़िरुल ज़ुनूब जमीअन, यानी मैं सब के सब गुनाह माफ़ कर देता हूँ, मैं सारे गुनाह माफ़ कर देता हूँ। और फिर आगे सवाल पैदा होता है कि अल्लाह पाक सारे गुनाह क्यों माफ़ फरमाते हैं? तो इसका भी अल्लाह पाक ने जवाब दे दिया कि इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम, क्योंकि अल्लाह पाक बख्शिश करने वाला और मेहरबान है। अब यहाँ पे तर्ज़ ख़िताब जो है वो भी बड़ा अजीब है। आप मुलाहिज़ा कर लीजिए कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मेरे बंदों से कह दीजिए, यानी एक तरफ तो हमने गुनाह किए हैं, लेकिन अल्लाह पाक उन गुनाहों के बावजूद भी क्या फरमा रहे हैं कि मेरे बंदों से, यानी गुनाहगार होने के बावजूद भी अल्लाह पाक अपनी तरफ मंसूब कर रहे हैं हमें, गुनाहगार होने के बावजूद भी, और अपनी तरफ मंसूब करने के बाद हमें पुकार रहे हैं कि आप किधर जा रहे हो? आप मेरी नाफरमानी कर रहे हो, मेरे बंदे आप मेरी नाफरमानी कर रहे हो, मुझसे सरकशी कर रहे हो। आओ मेरी तरफ, जितने भी गुनाह किए हैं कोई खौफ करने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें माफ़ करूँगा, लेकिन मेरी तरफ आओ तो सही। अब ज़ाहिर है वो रब्बुल आलमीन, वो कायनातों का खालिक, वो कायनातों का मालिक, वो आपको पुकार रहा है और आपको अपना बंदा कह रहा है, और उसके बावजूद भी आप उसकी पुकार पे तवज्जो ना दें, तो ये तो फिर कोई बात ना हुई। लिहाजा ये सबसे ज़्यादा उम्मीद दिलाने वाली आयत है। कभी भी किसी भी हाल में अल्लाह पाक की रहमत से मायूस नहीं होना। अल्लाह पाक ने ये वाज़ेह तौर पे कुरान पाक में फरमा दिया है, ये शैतान का वसवसा